चलो चलो भागो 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 भागो। अरे कहाँ से, अरे कहाँ से चला रहा है? अरे अरे और तेरी है अबे हैकर, साला हैकर है। मार मार छक्के मार मार। मेरी लाश पे बैठा है साला, जाके मारो साले देखो को। एक और का चीख निकल गया। फुटस्टेप तक नहीं आ रहे भाई इसका। जा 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 जा। हाँ फुटस्टेप क्यों आएगा? एक को खा जा, एक को खा जा, बस एक को खा जा। एक को तो मार दो। ले सभी मर गए। अब चलो देखते हैं इन हैकर्स का गेम। अरे बाप रे बाप, क्या जंप मारा। एस्केप। हैकर नल्ले उड़ के दिखाना टट्टी। ये लगता है फोड़ेगा ट्री को। क्या देख रहा है ये? उसके दोस्त को देख रहा है। दोस्त को क्यों देख रहा? अबे लेटे लेटे फास्ट चला गया फुद्दू कहीं का। भाई वो लेट के फास्ट पहुंच गया। वो लेट के, अरे बाप रे कैसे जा रहा है रिंग तो सांप की तरह। लगता है। उड़ा उड़ा गाड़ी उड़ाया। भाई पिकअप देखो भाई गाड़ी का। अभी नहीं चला रहा, अभी नॉर्मल है। हाँ देख अभी क्या कर रहा है। हेल्थ किट ले रहा था। देख अभी क्या कर रहा है। और अरे अरे यही से चढ़ेगा। अरे बाप रे जंप। ये क्या था? अरे बाप रे वो देखो, लगता है सब जादू देख के आए भाई। सारे हैकर, पूरा स्क्वाड ही हैकर का है। जादू ने पावर दिया है। जो फुटबॉल में किया था वो लोग के बच्चे लोग ने वो इधर कर रहे हैं भाई। देखो दोस्तों, अरे बाप रे पूरा स्क्वाड हैकर का, चारों बंदे, पूरी टीम PUBG है कि जादू का मैच। हैकर है, सारे हैक यूज कर रहे हैं। क्या देख रहे हैं भाई लोग? हैकर बॉल देख रहे हैं लोगों के। डर की हैकर लाइन मार रहे हैं। चाहिए भाई? उसका गुलाबी आंखें देख रहा है। किसको बिठा दी? अरे बाप रे रॉकेट चला रहे हैं। गाड़ी की स्पीड देखो दोस्तों। कहाँ लेके जा रहे हैं नल्ला? हैकर। अरे बाप रे फट गई यार। भैया कैसे चला रहा है ये? और मिला वन से भी फास्ट। अरे कहाँ क्या देख रहा है ये? होगी भाई, होगी भाई। गाड़ी उड़ा भी। अरे उड़ाना यार, हवे में उड़ाओ, हवे में। मजा आ गया। फिर से उड़ाओ ना। भैया गाड़ी उड़ाओ यार, इसके ऊपर से गाड़ी। सीधा उड़ाया, मजा आया। क्या हैकर है यार? क्या ये उड़ा रहा है कि जंप मरवा रहे रे बाबा? अभी ढंग से उड़ा नहीं रहा यार। अरे बाप रे बाप, जंपे मार रहे तो क्रिश की तरह। क्या नहीं डाला? सुन नहीं रहा अभी हमारी बात यार। इसके ऊपर डालो ना। स्वैग नहीं है यार हैकरों का। एक अपन हैकर रहता ना, मैं तो गाड़ी सीधा ऊपर लैंड करा देता। इसको कोई दिखाए बंदा। अरे चीचा बंदा तो दिखने दो। ये गाड़ी चली। बाप रे पीछे जा बाप। रहा है। नल्ले अब क्या कर रहा है? चढ़ाएगा। ये अभी मान रहा है नल्ला, अभी डाल रहा है अपार्टमेंट में। क्या बात है, मेंढक वाला जंप। स्कूल के आर पार। ये गाड़ी लेके क्या उड़ाया यार? क्या उड़ाया यार? अरे बाप रे बाप, अरे बाप रे, ये क्या किया? नल्ले हैकर, नल्ले गाड़ी उड़ाना यार जोर से। ये तो तू कूदा रहा है जोर से। उड़ा के मार। मैं तो बोला उड़ा के मार। जिधर भी बंदे ना हवा में गाड़ी सीधा तरातर। स्वैग ही नहीं है यार तेरे में। हट रही हैकर, मजा ही नहीं। ऐसे तो कोई भी मारता है यार। ऐसे नॉर्मल लोग मारते। सही बोल रहा होगी भाई। नो टैलेंट, नो स्वैग। स्टाइल से मार, गाड़ी उड़ा के मार। ये हुई ना बात, हवे में डालने का। अब उड़ाएगा गाड़ी, मार देने का। जाओ, ऐसा हैकर तू है, आइडिया मैं दे रहा है तेरे को। छी रे हैकर बहुत मिलते हैं ना अपने को। इतना मार खाए ना हैकर से, मेरे को सब मालूम है कौन कैसा मार। हवे में डाल गाड़ी, हवे में डाल, सीट चेंज कर, मार। उड़ा रे बाबा, जोर से उड़ा के मार दे। उड़ा। हाँ उड़ाएगा। हेलीकॉप्टर ने शक्तिमान। जीत गया हैकर। अभी आगे तो बढ़ना चाहिए गाड़ी। हवा में रुक गया। यही रुको, यही बढ़िया है। उनके सेंटर में जाओ। ये चीज आप जोन के सेंटर में करिए, सबको पेल दीजिए। जाइए। जोन आ गया, जोन। फॉल बैक टू सेफ जोन। हैकर, अरे बाप रे, चला। ये मजा आ गया। अरे चला कैसे जा रही गाड़ी? चल। अबे नीचे कैसा जा रहे तेरा गाड़ी? अरे रे ऊपर ले वापस। ऊपर मजा नहीं आ रहा है अभी। ऊपर का आदत है। ये चला गाड़ी, वो देख ड्रॉप। अब गए ड्रॉप वाले। क्या होगा ड्रॉप वालों का? अरे नल्ले कॉकरोच हैक करने वाले ये गए। गाड़ी ओगी के कॉकरोच आ गए। किसी का तो ये दबने वाला है भाई। यहीं से मैच दबा देंगे, पेल देंगे साले। किसी का तो ये लिया गाड़ी। और ये यहाँ दिखे होंगे ने। हाँ पूरे नंगे पुंगे लोग। आप देखो क्या होगा। दो लोग हैं। ये तो उछल के चले जाएगा। बाप रे बाप, घर में घुस गया। अरे वो उछल क्या गया, ये नीचे चला गया। ओ भाई, अरे बाप रे। अरे मर रही नहीं है। मर ही नहीं रहा। इसको गोली चलाने को नहीं आता है। हैकर टट्टी है। 100 गोली मारी तब मरा हो। अभी कार 98 वाले का क्या? हैकर मार, साले को मारने नहीं आता, खाली उछलने को आता है।
नल्ला एम बॉट यूज नहीं कर रहा क्या? रैंक और भाई साहब वो तो तो जी माय फ्रेंड इन ह्यूमन। ए भैया मैं आ गया, ये लो दूसरे को भी मार दिया भाई साहब, कोई नहीं मार सांप सकता बन गया हमको। साला। अरे बाप रे, स्नेक सांप है, सांप जी ने बहुत मारा है। हाँ क्या लेटते हैं यार ये लोग, मजा आ गया, लेट के सीधा चला गया। कैसे कैसे हैक करे यार मार्केट में, जिनको गोली चलाने को भी नहीं आता है पर हैक करते हैं और बाद में लेट के जाते हैं, साला नागिन कहीं का। दूसरे बंदे का गेम देखते हैं। अरे अरे कहाँ मार रहा है यार? अरे पूरा अरे बाकी भी, अरे तीनों ही नॉक हो गए। कैसे लोगों के साथ खेलते रहे हैकर? क्या हैकर है? तीनों ही मारा नॉक। ना PUBG अनइंस्टॉल, पहले ही बोल रहे मैं, मारा तो PUBG अनइंस्टॉल। हाँ मेरे रिलोड कर रहे हैं आप तो, मारेगा मार देगा। मार चला, जोर से चला और जोर से चला नल्ले। अरे यहीं से फायरिंग देना चालू। इनको अरे दिख गए। शर्म करो यार, बाप रे बाप, कैसे जंगली जैसे जा रहे हैं। इसको अरे दिख वो गया। देखो, अरे बाप रे, अरे रे ओ भाई, क्रिश है तो। अरे बाप रे बाप, कैसे जा रहा है अभी, यहाँ से भी छलांग लगाएगा नल्ला। निंजा हथौड़ी है ये नेड। अरे बाप रे, वो AFK है लगता है, ले पेल दिया, जिंदा हो गया, दे दिया। यार नेट भी चला गया। नेट भी खुद ही फेंक रहे हैं लग रहा है। अले खुद ही का नेट खुद ये ही। लोग साला कैसे उछल के जा रहे हैं। उछल, हाँ ये हुई ना बात। जोन आने वाला है। अभी देखने का ही कैसे जा रहे हैं। कोई है अरे क्या? जा, दिखने तो दे दीवार। अभी देख, फोड़ गोली देंगे। भी नहीं चली। हो गया। बंदे ने गोली नहीं चलाई, इसको सब पता है कि कौन कहाँ है, उसको दिख रहा होगा उसके उसमें। चलो अब लास्ट के 3 बंदे बचे हैं भाई, पूरा स्क्वाड ये तो टूट पड़े। इनको पता है साला है कहाँ, सब दिख रहा है इन्हें। अरे पत्थर के अंदर चिकन मिल गया। चिकन मिल गया यार, मजा आ गया यार। तो देखा दोस्तों आपने कैसे खेलते हैं साले हैकर, सारे चीट कोड सब कुछ यूज करके। तो अगर आप चाहते हो कि मैं भी वीडियो बनाऊं जिसमें मैं भी हैक करके दिखाऊं आप कैसे हैक करते PUBG और कैसे ये लोग हैक करते हैं, तो मैं जरूर उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना ना भूले, इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों से शेयर करें, शेयरिंग का बंदर बाट करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो लाल वाले सब्सक्राइब के बटन पे घुसन फेल के कर देना सब्सक्राइब, ताकि बकलोली की वीडियो मिस ना हो। और दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए बाय।